अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। तो ये है मेरे 2019 का गार्डन लुक, और ये इसकी बारिश थी जुलाई की, बहुत मज़ा आया था। और ये मेरे हस्बैंड हैं और बहुत अच्छी यादें हैं ये, तो सोचा कि मैं आप लोगों से शेयर करूं। ऐसे ही बस देख रही थी अपनी मेमोरीज़, तो ये वीडियो मेरे सामने आई, अच्छा लगा पुरानी यादों को ताज़ा करने में। तो देख लें, मेरा ये गार्डन का लुक है 2019 का। और इस वक्त का गार्डन जो आपने देखा ही है कि बहुत अलग है, और ये मेरा पुराना गार्डन है। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। तो देख सकते हैं कि अब मेरा गार्डन जो है इसमें थोड़ा सा इसमें कम पौधे हैं, कम घनापन है। अभी तो बहुत ज़्यादा ट्रॉपिकल सा गार्डन मेरा हो गया है। मेरे 3-4 साल की मेहनत से गार्डन माशाल्लाह से मेरा बहुत ज़्यादा घना हो गया है। लेकिन उस वक्त भी गार्डन कम खूबसूरत ना था, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये सारे मेरे हैंगिंग बास्केट्स और हैंगिंग प्लांटर्स, और इन्हीं दिनों मैंने अपनी बहुत सी वेजिटेबल्स पे इसमें ग्रो की थी। और मेरे एनिमल्स पे यहाँ पर मेरे बर्ड्स थे। छोटा सा ये केज है बर्ड्स का, देख सकते हैं आप। और एक ही रो में बहुत सारे स्टोन लगाकर बहुत खूबसूरती से मैंने गार्डन को उस वक्त भी सजाया था, और मैं हमेशा अपने गार्डन को सजाती ही रहती हूँ। तो ये उस वक्त का मेरी शुरुआत थी, उस वक्त की मेरी। और देख सकते हैं आप, ये मेरा जो लेफ़्ट साइड का एरिया है अब माशाल्लाह से पूरा ट्रॉपिकल सा हो गया है, घना घना सा हो गया है। मेरी चमेली के बेटे जो हैं वो कोयले पे चाय बना रहे थे, उस वक्त हमने पी थी, बहुत मज़े की। आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बाद भी बहुत मज़े की हमने चाय एंजॉय की माशाल्लाह से, मेरे दोनों बेटे। अब चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अपना आगे का जो 2021 और 2022 का गार्डन है जी। तो ये है मेरा रेनी डे 2020। यहाँ पर देख सकते हैं आप, मेरे छोटे पिंजरे के की जगह एक बड़े पिंजरे ने ले ली है, और परिंदे जो हैं मेरे बढ़ गए हैं 1 साल के अंदर। और गार्डन का लुक भी देख सकते हैं आप, बड़ा ट्रॉपिकल सा हो गया है। और ये देखें, ऊपर मैंने एक ट्रेलिस भी बनाया हुआ है, और पौधों की तादाद भी बढ़ गई है। एंजॉय करें मेरा 2020 का गार्डन, है ना खूबसूरत। इस वक्त भी बहुत ज़ोरों की बारिश हो रही थी, देख सकते हैं आप माशाल्लाह से। बारिश वैसे भी मुझे बहुत पसंद है, और मेरे घर वालों को भी, हम फुल इंजॉय करते हैं। पकौड़े भी बनाते हैं, मेरी एक वीडियो भी है मेरे चैनल पर, जिसमें मैंने आपको स्पेनिश के पकौड़े और आलू के पकौड़े बनाकर शेयर किए थे। और जी हाँ, ये है मेरा रेनी डे 2021। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा राइट और लेफ़्ट साइड का गार्डन बिल्कुल भर चुका है, ऊपर तक देख सकते हैं बेलें कैसे फैली हुई हैं। जबकि 2019 में आपने देखा था बिल्कुल खाली था। बहुत ज़्यादा फ़र्क है मेरे 2019 और 2022 के गार्डन में, 21 के गार्डन में सॉरी। तो 2000 की सर्दियों की बारिश मैं कैप्चर नहीं कर पाई, वरना वो भी आपको शेयर करती। लेकिन जैसे ही जुलाई अगस्त में बारिश होंगी आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी छोटी सी शेयरिंग पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरे इस शेयरिंग को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हो तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो कैसा लग रहा है आपको? अच्छा है ना? जी हाँ, बारिश तो हम सबको ही अच्छी लगती है। तो एंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, हैप्पी गार्डनिंग।